हेलो नमस्कार दोस्तों, स्टडी रोजगार चैनल में दोस्तों आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज डिस्कस करने जा रहा हूँ दोस्तों केमिस्ट्री के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो दोस्तों बने रहिए हमारी वीडियो के साथ दोस्तों। तो आज का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, शिशु लिंग किसके गुणसूत्र योगदान पर निर्भर करता है दोस्तों? तो पिता के गुणसूत्र पर निर्भर करता है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, बीसीजी प्रतिरक्षण किसके लिए होता है दोस्तों? तो बीसीजी जो प्रतिरक्षण होता है वो किसके लिए होता है दोस्तों? ट्यूबर कुलोसिस के लिए होता है दोस्तों बीसीजी का जो प्रतिरक्षण है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, किस रोग की रक्षा करने हेतु शिशुओं को डीपीटी का टीका लगाया जाता है दोस्तों? डीपीटी का टीका किसकी रोग की रक्षा के लिए लगाया जाता है दोस्तों? रोहिणी, कुकर खांसी और टिटनेस की रक्षा के लिए लगाया जाता है दोस्तों डीपीटी का टीका शिशुओं को दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, प्रतिरक्षण तकनीकी का विकास किसने किया था दोस्तों? तो एडवर्ड जेनर नामक वैज्ञानिक ने किया था दोस्तों। एडवर्ड जेनर जो वैज्ञानिक है दोस्तों, उन्होंने किया था दोस्तों प्रतिरक्षण तकनीकी का विकास दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, कीट में क्या क्या होता है दोस्तों? तो कीट में क्या होता है दोस्तों? सिर होता है दोस्तों, वक्ष होता है दोस्तों और पेट होता है दोस्तों कीट के अंदर दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, किस प्रक्रिया में ऊर्जा मुक्त होती है दोस्तों? तो दोस्तों जो शोषण की प्रक्रिया होती है दोस्तों, उसके अंदर ऊर्जा मुक्त होती है दोस्तों शोषण की प्रक्रिया में दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, कृंतक या क्लोन किससे प्राप्त इकाइयों का समूह है दोस्तों? तो सूक्ष्म प्रवर्धकों से जो प्राप्त इकाइयों हैं उनका समूह है दोस्तों कृंतक। कृंतक जो है दोस्तों वो किसका समूह है दोस्तों? सूक्ष्म प्रवर्धक इकाइयों से प्राप्त का समूह है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, पराबैंगनी जो किरणें होती है दोस्तों यूवी बोले तो दोस्तों अल्ट्रावायलेट जो किरणें होती है दोस्तों क्षति से पादप की रक्षा करने वाला वर्णक कौन सा है दोस्तों? तो दोस्तों क्लोरोफिल व कैरोटीनोइड का दोस्तों वर्णक है दोस्तों यूवी किरणों से रक्षा करने वाले वर्णक दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रति पारिस्थितिकी प्रणाली में प्राथमिक उत्पादक कौन होते हैं दोस्तों? तो प्राथमिक उत्पादक कौन होते हैं दोस्तों? पारिस्थितिकी प्रणाली में प्राथमिक उत्पादक होते हैं दोस्तों पादप। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा अपेक्षाकृत नियत रहती है क्योंकि है किसके द्वारा छोड़ी जाती है दोस्तों? तो पौधों के द्वारा ये छोड़ी जाती है दोस्तों, इसलिए जो इसकी जो मात्रा है दोस्तों वो अपेक्षाकृत नियत रहती है दोस्तों। दोस्तों आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आया तो इसे एक लाइक कीजिए दोस्तों, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी कर दीजिए दोस्तों। और दोस्तों इसके अलावा दोस्तों आपका फेसबुक पे अकाउंट होगा और दोस्तों व्हाट्सअप पे अकाउंट होगा दोस्तों, तो उसके माध्यम से इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दी दोस्तों। तो दोस्तों अंत में थैंक यू फॉर वॉचिंग मी।